सस्पेंशन का साउंड है वो बहुत लोग कंप्लेंट करते हैं, आपको भी है वो सबसे अच्छी बात ये है वो सुनते हैं एक्चुअली और सुन के उसको सॉल्व कर देते हैं। मतलब मेरी गाड़ी उन्होंने 1-2 दिन रखी है, सस्पेंशन का प्रॉब्लम सबको आ रहा था, वो हर किसी को आ रहा था। मेरे को एक सज्जन मिले थे, उन्होंने बोले कि सर ये जाने वाला नहीं है। मैंने बोला यार मैंने 30 लाख खर्च करे, मैं तो नहीं सुन सकती साउंड, बिल्कुल थोड़ा सा भी धसकी में जाती है गाड़ी वो आवाज करती है। तो उन्होंने बोला कि सर हम सही करेंगे, भले आपकी गाड़ी को 2 दिन के 3 दिन नहीं पड़े। मैंने बोला कि मैंने 7 तारीख को गाड़ी ली है, 10 तारीख को तुम्हारे पास आ रहा हूँ और तुम बोले 2 दिन का रखोगे, तो बोले कि नहीं सर आप सही करके देंगे। तो उन्होंने सही कर दी। अभी प्रॉब्लम आवाज तो उस टाइम में सॉल्व हो गई, लेकिन फिर कोई दूसरी आती है, फिर उसको सॉल्व कराओ। तो रैटलिंग साउंड्स हैं कुछ। हाँ आती है वो सॉल्व करते हैं, आती है वो सॉल्व करते हैं, जाना पड़ता है लगातार।